भाइयों, मैंने कहा आपके गांव गांव तक सड़क बनवाएंगे भाई बहनों, और आपके घर घर तक नल पहुंचवाएंगे भाई बहनों। और लालू यादव जी, ओ बकरा मार रोड पर चढ़ा बोल लग लगा जीवन में ढका बलंकर कटार भाई बहनों, और मोदी जी जरा शांति से बोले नहीं तो नर्स फट रहेगा। आप लोग कृपया बुरा मत मानिएगा। और जब तबला बजेगा दिन दिन ढे कंप्यूटर दिन फट बोल नाना फटकड़े नाना फटकर का नाना फटकड़े अच्छा है अरे ना हिला ला ला कंट्रोल अच्छा है। शाहरुख खान जी, काजल तुम मुझे छोड़ के मत जाना। और सनी देओल जी, ओ काके ये मजदूरों का होता है, बढ़ता है ना और मुड़ता नहीं, उड़ जाता है। धर्मेंद्र जी, कुत्ते मैं तेरा खून भी समझूंगा कुत्ते, बसंती तुम इन कुत्तों के सामने मत नाचना, बसंती मत नाचना। रवि किशन जी, बाबू जिनके शंडो बाबू फिर भी घमंड। और जानवरों का आवाज कुत्ता का, कुत्ते का बच्चा का, और कुत्ते को बच्चे को जब चोट लग जाता है तो ऐसे बोलता है। और कुत्ते लोग जब झगड़ा करते हैं तो और गधा का, घोड़ा का जब चलते हैं तो, भेड़िया का और पक्षियों की आवाज मुर्गी की, मुर्गा का, और कोयल का, मोर का, कबूतर का, बच्चा से होता है। और ट्रेन जब चलती है तो कुत्ता लड़ता है तो धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार जोरदार तालियां हंस के लिए बजा दीजिए। और हंस तो लमसम 60 से ऊपर में मिमिक्री करता है, 60 से ऊपर आवाजें निकालता है, गाता भी बहुत बढ़िया, डांस भी बहुत बढ़िया करता है। अब इसके डांस देखते हैं हम लोग, आइए।